मैं हमेशा चुपचाप टंगा रहता हूँ, लेकिन जब बाहर तूफान हो तभी मेरी असली अहमियत दिखती है। बारिश शुरू होते ही सबको मेरी याद आती है, लेकिन सूखे मौसम में मुझे कोई नहीं पूछता। हमेशा तैयार रहना ही असली ताकत है। कीचड़ हो या पानी, सब मुझ पर ही आता है। लोग साफ रास्ते चाहते हैं, पर गंदगी में चलना मेरी जिम्मेदारी बन जाती है। मैं खुद बाहर नहीं जा सकता, लेकिन हर मौसम को करीब से देखता हूँ। बारिश की हर बूंद मेरे सामने गिरती है, जैसे दुनिया अपनी कहानी सुना रही हो।